ये देखिए, ये है भुल्ला ताल और ये है टिकट काउंटर। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रेट लिस्ट लगी हुई है फॉर टूरिस्ट फॉर सर्विंग सोल्जर्स। जो भी उसकी टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ लिखी हुई है। और आप देख सकते हैं ये ताल है जिसका नाम है भुल्ला ताल। आपको यहाँ विज़िट करना पड़ेगा, तो उसके लिए पर पर्सन के लिए जो चार्जेस हैं वो 100 रुपीज़ है फॉर टूरिस्ट, एंड फॉर बोटिंग एंड ऑल यू नीड टू गिव 250 रुपीज़ पर हेड।